नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका और आज हम बनाएंगे लेमन टी। चलिए हम बनाते हैं। इसके लिए हमने लिया है चाय पत्ती, काली मिर्च, चीनी, नमक, ये काला नमक है, नींबू और अदरक। सबसे पहले हम गैस ऑन करते हैं और इस बर्तन में पानी डालते हैं। ये मैंने इस ग्लास से थोड़ा सा कम पानी लिया है, पूरा मैंने भरा नहीं है ग्लास को। अब हम इसमें आधा चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। ये लगभग 1 कप पानी होगा। हम 1 कप पानी में यहाँ पे डबल चीनी डालेंगे, यानी कि 2 चम्मच चीनी डालेंगे। ये काली मिर्च है, इसे हम कूट लेते हैं। मैं 5 से 6 दाना काली मिर्च लूँगी। अब इसे हम इसमें डाल देते हैं। हम चाय को धीमी आंच पे ही पकने देंगे, क्योंकि धीमी आंच पे चाय का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये अदरक है, लगभग मैंने अदरक आधा इसमें डाल दिया। थोड़ी देर में हमारा चाय बनके तैयार हो जाएगा। अब ज़्यादा कड़क पीते हैं तो आप इसमें चाय पत्ती ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें हम लगभग 1 चुटकी नमक डालेंगे। आइए अब हम इस चाय को छान लेते हैं। ये देखिए हमारा चाय बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे छान लेते हैं। अब हम इसमें आधा नींबू काट के उसका जूस डाल देंगे। और फिर हम इसे 1 चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नींबू डालने के बाद इसका कलर और थोड़ा लाइट हो जाता है। अब इसे हम 1 चम्मच से मिक्स कर देंगे और हमारा ये लेमन टी पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आप लोगों को मेरा ये रेसिपी पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये टी आप लोग अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी लगता है ये पीने में।